दोस्तों, अगर आप चाहते हैं इस प्रकार की कोई भी अनहोनी न हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और नीचे दिया गया लाल बटन दबाकर घंटे को भी दबा दें। दोस्तों, अभी एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। देश के अमृतसर में दशहरे के दिन दिल दहला देने वाले हादसे ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। इस हादसे में अब तक 61 लोगों जिंदगी छोड़ चुके हैं, जबकि 70 से ज्यादा घायल हैं। रेलवे अधिकारियों से लेकर नेताओं तक सुबह से ही अस्पताल से लेकर घटनास्थल तक हर कोई अपनी अपनी खानापूर्ति करने में जुटा है। इस बीच एक बड़ा खुलासा हुआ है। जी हां, ट्रैक पर मौत बनकर ट्रेन को दौड़ाने वाले ड्राइवर ने हादसे को लेकर बड़ा खुलासा किया है। हालांकि अब ड्राइवर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल अमृतसर में जिस वक्त ट्रेन हादसा हुआ उस समय जोड़ा फाटक के पास रेल पटरियों पर खड़े होकर लोग रावण दहन देख रहे थे। इस वक्त तक लगभग अंधेरा छा चुका था। वहीं दूसरी तरफ जैसे ही रावण जलना शुरू हुआ, आसपास धुआं छा गया। जमकर आतिशबाजी भी होने लगी। इसी दौरान ट्रेन काल बनकर यहाँ से गुजरी। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या ड्राइवर को ट्रैक पर खड़े लोग दिखाई नहीं दिए? इसके जवाब में ड्राइवर ने जो कहा वो जानकर आप भी चौंक जाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रेल ड्राइवर की माने तो रावण जलने की वजह से आसपास काफी धुआं था। देर शाम के चलते अंधेरा भी हो गया था। घटनास्थल पर रोशनी की भी व्यवस्था काफी कम थी। धुएं और कम रोशनी के चलते रेल ड्राइवर को कुछ नहीं दिखाई दिया और एक बड़ा हादसा हो गया। उधर रेल अधिकारी का भी कहना है कि वहां काफी धुआं था, जिसकी वजह से